तो अगेन आपको वेलकम करते हैं अपने चैनल में। तो आज हम अपने फार्म पे आए हैं। आज एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ आपको दिखाने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, आपको पता है कि ये चैनल जो है ये आपको शौक करवाता है हर तरह का, जानवरों का, गोट्स का, घोड़ों का, जिस दोस्त ने रखा हो या हमारे पास कोई ऐसी नायाब चीज़ हो वो आपको दिखाते हैं। तो नाज़रीन, आपको एक आज ऐसी खूबसूरत नस्ल आपको दिखाएंगे कि आपकी रूह खुश हो जाएगी। आओ चलते हैं। नाज़रीन, ये वो शाहकार है जिसकी आपसे बात कर रहे थे। ये प्योर अमृतसरी ब्रीड है। ये जो हमारा पंजाब का लाहौर रीजन का इलाका है, ये उसकी ख़ास ब्रीड है। ये आप इसकी माशाल्लाह से ये देखें, आप इसकी हाइट देखें, माशाल्लाह इसकी बेल देखें। नाज़रीन, ये प्योर जो अमृतसरी बकरी है वो है। ये बीटल और जो दूसरी मुकाबला करती है। ये हमारे लाहौर रीजन के इलाके का शाहकार है। इंशाल्लाह ये अभी गबन भी है और ये 10 दिन तक ये अब सोने वाली भी है। इंशाल्लाह ताला ये आपको इसके बच्चे भी दिखाएंगे और बहुत रात का इनके बच्चे होते हैं। और खुराक जो इनकी है, ये आप इनको कुछ भी डाल सकते हैं। आजकल क्योंकि चावल का सीज़न है, घास बहुत अच्छा होता है, ठीक है, हमारे इलाकों में तो मिडल पंजाब का इलाका है। नाज़रीन, जो मक्खी चीनी और बीटल की जो बकरियों की नस्ल है, वो जो हमारे इलाके हैं, ये जो सेंट्रल पंजाब के इलाके हैं, इनमें उनकी वो इस मौसम को बहुत ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं करती, अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है उनकी। और अगर आप ये अमृतसरी की बात करें तो ये हमारे इलाकों में माशाल्लाह इसकी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है। जो फैसलाबाद में मुकाबला हुआ था, उसमें जो फर्स्ट नंबर पे जो बकरा आया था वो इसी अमृतसरी नस्ल का जो वो था बकरा। तो ये माशाल्लाह हमारे इलाकों में बहुत अच्छी इसकी परफॉर्मेंस है। ये आप देख सकते हैं बकरी की कद, आप माशाल्लाह देखें, इसकी बेल देखें। नाज़रीन, ये जो बकरी है ये इस वक्त हमारे नूर कैटल एंड गोट पे मौजूद है। तो इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी नस्ल भी दिखाएंगे। इसका एक बच्चा भी हमारे पास मौजूद है, वो भी इंशाल्लाह ताला आपको दिखाएंगे। आप चैनल को प्यार दें, मोहब्बतें दें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, हमारे फार्म पे जो मकामी ब्रीड है सेंट्रल पंजाब की, जिसको मिक्स बोलते हैं, वो भी मौजूद है। और हमारे पास एक और बहुत ही खूबसूरत बच्चा है हमारे पास टैडा नस्ल का, वो भी इंशाल्लाह ताला आपको दिखाएंगे। और नाज़रीन, खाने में ये तकरीबन सब कुछ खा जाती हैं। खुश खुराक भी आप इनको डाल सकते हैं। अगर आप किसी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे हरा आपको अवेलेबल है, वो भी ये खा लेती है। तो अगर मेरी एडवाइस आप लेना चाहें तो लाहौर रीजन में आपको मैं ये